हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रावेश अंसारी आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। तो मैं आपके सामने लेकर आया हूं बहुत ही बेहतरीन खांसी का सिरप। ये बलगम वाली खांसी का सिरप है ये, और ये मैक्लोड्स कंपनी का है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इसका। और अगर हम प्राइस की बात करें तो इतना कॉस्टली है थोड़ा प्राइस। 119 रुपये में आपको ये मेडिकल में मिल जाएगा और सभी में मिल जाएगा। ये बहुत ही बेहतरीन सिरप है ये।